हेलो गाइस अस्सलाम वालेकुम इट्स मी सिद्रा। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे अपने अपने घरों में। मैंने रात को बोला था कि मैं नेक्स्ट डे व्लॉग मैंने फिर बनाना है, और आज हम आ गए हैं जी एक पार्क में, प्ले एरिया में, जहाँ पे बच्चे, ऑफ कोर्स आप देख सकते हैं यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं। तो मेरे हस्बैंड वो बैठ गए थे, तो थोड़ी देर के लिए वो कहते तुम अनाया को जो है ना चीज़ें एक्सप्लोर करवाओ। मैंने कहा ठीक है। तो अभी जो है ना मैं अनाया को दिखा रही थी, मतलब कि इस तरह यूज़ करना है इसको। ये जो हॉर्स है, तो खेल रही थी, मज़े कर रही थी। तो अभी आप देख सकते हैं, और वेदर भी बहुत नाइस था, धूप भी निकली हुई थी, और ना इतनी गर्मी थी और ना इतनी सर्दी थी।
सो गाइस होप सो कि आपको हमारा व्लॉग अच्छा लगा होगा। आज मैंने आपसे इतनी बात नहीं की, लेकिन आपने देखा होगा व्लॉग, मुझे यकीन है, और आपको अच्छा भी लगा होगा। तो जो है ना, इंशाल्लाह फिर हम जो है ना नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं, और वो भी एक अच्छे व्लॉग से आएंगे। और जब भी हम कहीं बाहर गए तो हम ज़रूर व्लॉग बनाएंगे, क्योंकि घर में बनाना मुझे समझ नहीं लगती कि घर पे कैसे बनाएं और क्या क्या दिखाएं, क्या करें। तो जब बाहर जाओ ना तो हमारे पास आइडियाज़ होते हैं कि बाहर जाने के लिए, फिर जब जाओ तो फिर हम व्लॉग्स बनाते हैं। तो इसलिए फिर इंशाल्लाह हम नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।